ये देखो बच्चों कितने सारे खिलौने हैं, ये देखो। ओ बच्चों इधर देखो, ये क्या, ओ ये डायनासोर तो इस बेबी को परेशान कर रहा है, तो इससे भगाना होगा। हट डायनासोर, इस बेबी को बचा लेते हैं। ओ इस डायनासोर को हाँ हमारे ट्रैक्टर में बिठा कर कहीं जंगल में छोड़ जाते हैं। इधर आओ ट्रैक्टर। ओ इसकी ट्रॉली तो वापस पीछे रह गई, ट्रॉली को भी लगा लेते हैं बच्चों। तो हम ट्रॉली को भी लगा लेते हैं। तो चलो बच्चों इस डायनासोर को इसमें बैठा देते हैं। चलो इसको जंगल लेके जाओ ट्रैक्टर, इसको जंगल में छोड़ दिया हमने बच्चों। अब ओ ये क्या हो रहा है, ये देखो इस बेबी रैबिट को भी चोट लग गई लगता है। इस कार से ओ इस कार को पीछे करना होगा। ये देखो बच्चों, ओ कितनी बढ़िया कार है, पर इसने चोट मार दी इसको। ओ रैबिट उठ जाओ, तुम्हें कुछ नहीं होगा, इधर बैठो तुम। इस रैबिट को हम इस ट्रैक्टर में बैठा कर इसके घर तक छोड़ाते हैं। बैठ जाओ इधर बेबी। तो चलो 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 चलो, ये देखो इसके घर तक आ गए हम। इससे इस बेबी के पास इधर बैठा देते हैं। बेबी के पास बैठो बच्चे रैबिट। ये देखो बच्चों, ये क्या है, जेसीबी, दो जेसीबी, ये छोटी वाली जेसीबी, ये इतनी बड़ी जेसीबी। बच्चों ये देखो इतनी बड़ी वाली जेसीबी, इससे बहुत बड़ी है ये जेसीबी। ये देखो बच्चों, इस डॉगी को क्या हुआ, इस डॉगी को तो लगता है लग गई, इस डॉगी को हमें बचाना होगा। ये देखो बच्चों कितना क्यूट डॉगी है। इस डॉगी को हम इस ट्रैक्टर में बैठाकर इसके घर तक छोड़ कर आते हैं बच्चों। तो चलो इधर बैठ जाओ डॉगी, ये देखो इसमें बैठ गया ये। तो चलो इससे इसके घर तक ले चलो बच्चों। तो चलो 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 आगे चलो ट्रैक्टर। ये देखो इधर आ गए, इससे इधर पर ही उतार देते हैं। तुम इधर बैठो इन सबके पास। ये देखो ओ ये तो फिर से गिर गया। इधर अच्छे से बैठो क्यूट डॉगी। ये देखो कितना प्यारा डॉगी है बच्चों। इसके लिए वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो बच्चों। ओ नो बच्चों इधर देखो, ये डायनासोर तो फिर से आ गया और इस रैबिट को खाने ही वाला है बच्चों। इसे बचाना होगा, चलो कल लेकर आते। ये देखो बच्चों, ये रही हमारे पास कल, इसको लेकर चलो। तो अब इससे मारो, ये देखो मारो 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 मारो, इससे दूर कर दो बच्चों। ये देखो हमने इसे बचा लिया। इससे रैबिट को उठाकर इधर पर बैठा देते हैं इन सबके पास बच्चों। इधर बैठाते हैं, इधर बैठ जाओ रैबिट अच्छे से। तो चलो इस डायनासोर को फिर से कहीं बहुत दूर छोड़ कर आते हैं बच्चों। तो बच्चों ये रहा हमारा ट्रैक्टर, लेकर चलो बच्चे। चलो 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 चलो, इसमें इसे बैठा लो गंदे को, ये बहुत गंदा है, इसमें बैठ जाओ, इसे छोड़ कर जाओ। चलो चलो बहुत दूर तक छोड़ कर आना। तो चलो बच्चों, ये देखो बच्चों इधर क्या हुआ, ये तो हॉर्स इधर पड़ा हुआ है। ओ इसको लगता है लगे, इसे सीधा करना होगा बच्चों। इससे बचाकर हम हमारे गाय के पास ले चलते हैं बच्चों। तो चलो इस ट्रैक्टर में बैठा लो इसको। चलो बच्चों, ये हमने इसे उठाकर इस ट्रैक्टर में बैठा लिया। तो चलो बच्चों चलो चलो चलो। ओ ये सामने क्या आ गया, ये तो ट्रैक्टर उल्टा हुआ है, इसे सीधा करना होगा बच्चों, तभी हम रास्ते में आगे जा पाएंगे। इसे सीधा करो। इसे सीधा करने के लिए हमें जेसीबी की जरूरत है। ये देखो बच्चों इधर दो जेसीबी, इस बड़ी वाली को ले चलते हैं बच्चों। तो चलो बड़ी वाली जेसीबी, चलो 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 चलो, इसे उस साइड से सीधा करके बच्चों। तो चलो बच्चों इसको सीधा कर दो। ये देखो बच्चों, ये देखो हमने इसे सीधा कर दिया। तो जेसीबी तुम भी वापस चले जाओ। थैंक्स जेसीबी वाले भैया, थैंक्स। चलो चलो इसको इसके घर तक छोड़ कर आते हैं बच्चों। तो चलो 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 चलो, ये देखो बच्चों हम आ गए। इससे इधर पर ही उतार दो, इससे गाय के पास इधर बैठा दो बच्चों। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो बच्चों और वीडियो को लाइक कर दो बच्चों। थैंक यू।